अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुनैद जदी और आप देख रहे हैं हान गार्डन एंड शिप फार्म। जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि इसका नाम मैंने क्यों रखा हुआ है, हान गार्डन एंड शिप फार्म। ये जी माशाल्लाह मेरा गार्डन। अभी माशाल्लाह बाहर आ गई है। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा कि फल भी होगा। और यहाँ पे दुम्बों के बच्चे शच्चे चाहता हूँ, घास फूस होता है। ये इस साल की ब्रीड है माशाल्लाह। करीब से दिखाता हूँ मैं, पहले आप लोग बाग देख लें। ये जी तकरीबन 120 दरख्त हैं प्लम के। ये अपनी मदद आपके तहत लगाया था। शुरू में NGO वगैरह ने ताउन किया था थोड़ा बहुत, लेकिन उसके बाद फिर खुद ही लेके चले। ये 2005 से लेके अभी तक माशाल्लाह से है। ये जी इस दफ़ा की ब्रीड माशाल्लाह। ये अभी तकरीबन 1 महीने के, 1.5 महीने के और 2 महीने के बच्चे हैं। तो बंदा